एक दिन चिंटू की माँ बोली, हर रोज देर से उठते हो, अब मैं मुर्गा लेकर आई हूँ, अलार्म के काम आएगा। अगली सुबह मुर्गा बोला कुकरू, पर चिंटू पलटकर बोला 5 मिनट और। दूसरे दिन मुर्गा फिर बोला कुकरू। चिंटू ने तकिया फेंका, चुप रहो। तीसरे दिन माँ ने देखा मुर्गा चिंटू के मोबाइल पर बैठा है और चिंटू अभी भी सो रहा है। माँ बोली, अब क्या कर रहा है ये? मुर्गा बोला, मैं भी YouTube अलार्म टोन सीख रहा हूँ। उस दिन के बाद से चिंटू के घर में अलार्म और मुर्गा दोनों रील्स की टाइमिंग पर बोलते हैं। लाइक और सब्सक्राइब करना मत भूलना।